Namaskar and hello, my dear friends. This is Prashant Mavani here, and I welcome all of you in first lecture of economics. Yes, from today we are going to start this subject as well. The topic of discussion in this lecture is production. But before I move any further, I would like to tell you something regarding how to prepare for civil services exam. Interdisciplinary approach. Now what does this mean? See friends, आप कोई भी सब्जेक्ट जब पढ़ते हो या मे इट बी इकोनॉमिक्स मे इट बी हिस्ट्री पॉलिटी और जियोग्राफी और इवन इफ यू आर रीडिंग न्यूज़पेपर एंड प्रिपेयरिंग फॉर करंट अफेयर्स वन ऑफ द मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग विथ कॉम्पिटिटिव एग्जाम इज दैट यू हैव टू फाइंड यू हैव टू कनेक्ट द डॉट्स दैट मीन्स दैट यू हैव टू फाइंड अ रिलेशन बिटवीन ऑल दिस सब्जेक्ट्स दैट आर गिवन हियर This four subject are your basic pillars. If you analyze past papers, right, and if you go through the question, you will find that nearly 75% of things are coming from current affairs, right? But that current affairs, again, the base of that current affairs is these four subjects. And if you go through the analysis of results of civil services exam, you will find that if you manage to get thorough understanding of this subject and if you can connect the dots of current affairs with these four basic subjects, then all you have to score is somewhere around 55%, 60%, and that's it. You can analyze the marks of Tina Dabi, you can analyze marks of Gaurav Agrawal and other toppers as well. You won't find them scoring 75%, 80% marks just like academic exams. Friends, this is competitive exam. Achieving that much, the way it is designed that no one can score 100% marks, right? But what you can do is you can get maximum marks from each subject. So today we are going to start economics and we are going to learn it in terms of competitive exam. I hope this concept is clear regarding interdisciplinary approach. I will provide you examples as well in this lecture regarding economics basic concept and current affairs, right? I have an example for you in this slide itself. So let's move on. Now, as the main topic of our discussion today is production, the basic thing is what is production and why do we do it? See, producing goods or services for selling it in the market through which one can make money to purchase necessary things. Right, this is one of the main reasons why we produce any goods or services. Say for example, you are a furniture maker. You will purchase your raw material from either from a supplier or you may deploy some of your employees to get wood from forest. Then you will take that wood to your shop or your factory, and then you will make process, design it and all that things, and finally you will come out with a table or chair or maybe bed or any other thing. That is your furniture business done. Then you will sell it in the market. Now why do you sell it? Because you get profit out of it, and with the help of that profit you can buy other goods and services. Say for example internet, or maybe bread and butter or any other things. Right, so that's why we produce goods or that's why we produce services. Now what are the things that are required to produce goods or services? There are four things. One is natural resources, the other thing is labor, capital and human capital. Now let's understand one by one what does this mean. Land as a natural resources. Now land could be either public land or it could be a private land. It could be agricultural land if you are producing some agriculture
products, or it could be a commercial land if you are going for a showroom or a shop or factory, etc. Right? It could be owned by government, you can rent it or lease it, or it could be again owned by yourself or some other person. Now, when I told you about interdisciplinary approach, आपको क्या देखना है कि लैंड के हिसाब से, लैंड के बारे में आप कितना जानते हैं, तो आपको जियोग्राफी में जाना पड़ेगा. भारत का जो इट हैज़ द होल सिनारियो, लाइक हाउ मच एग्रीकल्चर लैंड वी हैव, हाउ मच कॉमर्शियल लैंड वी हैव, ये सारी चीज़ें, कितनी लैंड पोल्यूटेड है, कितनी लैंड बैरन लैंड है, ये सारी चीज़ों के बारे में आपको ओवरऑल एक जानकारी होनी चाहिए. आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट रिमेंबरिंग द परसेंटेज ऑफ एग्रीकल्चर लैंड, इतनी है, ये है, वो है. डू नॉट ट्राई टू मेमोराइज दिस सॉर्ट ऑफ थिंग्स. जैसे जैसे आपकी तैयारी अच्छी होती जाएगी, धीरे धीरे आंकड़े भी आपके दिमाग में फिट होने लगेंगे. करंट अफेयर्स और ये जो इंटरडिसिप्लिनरी अप्रोच की मैं बात कर रहा हूँ, देखिए कैसे हमने जियोग्राफी को इसमें, हमें इस इकोनॉमिक्स पढ़ते हुए थोड़ी बहुत जियोग्राफी की जानकारी है आपके पास, देन इट इज़ लाइक सोने पे सुहागा. द अदर थिंग रिगार्डिंग करंट अफेयर्स और लैंड और इकोनॉमिक के जो बेसिक कॉन्सेप्ट है, उसका एग्जाम्पल है, रिसेंटली डीमोनिटाइजेशन हुआ भारत में, तो उसकी कुछ इम्पैक्ट आपको बेसिक, एज अ कॉमन मैन यू वुड बी नोइंग दैट रियल एस्टेट के अंदर बहुत सारी ब्लैक मनी है. अब डीमोनिटाइजेशन आया तो उससे हुआ क्या है कि प्राइस ऑफ रियल एस्टेट इज डाउन बाय 25%. अगर आप रियल एस्टेट बिजनेस में हैं फॉर एग्जांपल, तो आपका जो फिनिश्ड प्रोडक्ट है या फिर रॉ मटेरियल है वो है लैंड. फिनिश्ड प्रोडक्ट के हिसाब से अगर आप मकान या घर बनाकर बेच रहे हैं, देन दैट इज योर फिनिश्ड प्रोडक्ट, लेकिन उसकी जो रॉ मटेरियल है, दैट लैंड इज अ रॉ मटेरियल फॉर इट. अगर आप कॉमर्शियल प्रॉपर्टी खरीदने, इफ यू आर अबाउट टू बाय अ कॉमर्शियल प्रॉपर्टी, राइट, देन यू आर बाइंग बोथ थिंग्स, यू आर बाइंग द कंस्ट्रक्शन ओवर द लैंड एंड द लैंड इटसेल्फ. द प्राइसेस आर डाउन बाय 25% बिकॉज ऑफ डीमोनिटाइजेशन. नाउ होता क्या है कि सेलर एंड बायर जनरली इंडिया में, ये बहुत टाइम से ऐसी चीज़ें चल रही है, दैट डी वैल्यू होती है. ऑफिशियल जो प्राइस होती है वो बहुत ही कम होती है, लेकिन मार्केट प्राइस जो होती है वो बहुत ज़्यादा होती है. फॉर एग्जांपल, वन शॉप दैट जिसकी मार्केट प्राइस है 10 लाख रुपीज़, लेकिन ऑफिशियली यू विल रजिस्टर द रजिस्ट्रेशन के जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं उसमें दिखाया गया है दैट यू हैव परचेस्ड इट फॉर 2 लाख रुपीज़, तो बाकी के पैसे हैं वो ब्लैक मनी है. नाउ रीज़न आई एम पॉइंटिंग दिस आउट इज बिकॉज मेक इन इंडिया चल रहा है भारत के अंदर बहुत टाइम से, राइट. और मेक इन इंडिया तब तक सक्सेसफुल नहीं हो सकता बिकॉज मेक इन इंडिया का मतलब है भारत में आकर बनाओ प्रोडक्ट, प्रोड्यूस योर गुड्स इन इंडिया, मैन्युफैक्चर इट इन इंडिया एंड देन यू कैन सेल इट टू इंटरनेशनल मार्केट. रिसेंटली प्राइम मिनिस्टर विजिटेड जापान, राइट, और वहाँ पे इफ यू हैव फॉलोड हिज टूर, देन उन्होंने एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बात की थी कि हिस्ट्री में ऐसा होता था, हिस्ट्री मीन्स के पास्ट में ऐसा होता था कि टोयोटा की कार जापान में बनती थी, देन इट यूज टू बी इम्पोर्टेड इन इंडिया. अब ऐसा टाइम आया, एक टाइम फिर ऐसा आया कि जापान की कार है, उसका जो फिनिश्ड मटेरियल है वो इंडिया में आता था, असेंबलिंग यहाँ पे होती थी एंड देन यूज्ड टू बी सोल्ड इन इंडिया. नाउ अंडर मेक इन इंडिया ऐसा हो रहा है कि जापान की कार इंडिया में ही प्रोड्यूस हो रही है एंड नाउ इट इज सोल्ड इन जापान, तो जो क्वालिटी स्टैंडर्ड है वो इंडिया ने अचीव कर लिया है. लेकिन जमीन तो उसके लिए चाहिए ही प्रोडक्शन के लिए, और हर स्टेट के अलग अलग लॉ है रिगार्डिंग लैंड, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन के तहत जो कॉन्करेंट लिस्ट है उसमें लैंड की जो जो लैंड का इश्यू है या लैंड का टॉपिक है, उसमें स्टेट अपने खुद के लॉ बना सकता है.
तो हर स्टेट के अलग अलग लॉ है लैंड के लिए। इसीलिए आप न्यूज़ में पढ़ते हैं कि टाटा जो पहले वेस्ट बंगाल में अपनी फैक्ट्रीज लगाने वाला था, नाउ दे हैव शिफ्टेड, लॉन्ग टाइम बैक दे हैव शिफ्टेड टू गुजरात, बिकॉज इनिशियली उन्होंने वेस्ट बंगाल में अपना प्लांट लगाने की डिस्कशन चल रही थी, उन्होंने सोचा था, लेकिन फाइनली इट वॉज गुजरात दैट प्रोवाइडेड देम चीपर लैंड, और जो कोई भी अलग अलग फैसिलिटीज़ है वो प्रोवाइड की गई थी बाय स्टेट गवर्नमेंट। तो दैट बिकेम अट्रैक्टिव फॉर टाटास टू परचेज दैट लैंड इन गुजरात। तो लैंड इतना बड़ा एक रोल प्ले करता है प्रोडक्शन के लिए। अगर आप बेसिक इकोनॉमिक्स पढ़ते हैं तो आई वुड नॉट डिस्कस दिस थिंग्स विथ यू, मैं आपको सिर्फ लैंड के बारे में बता देता दैट लैंड इज़ इम्पोर्टेंट, और आप समझ लेते हैं, इमेजिन कर लेते हैं, हाँ कि फैक्ट्री लगाने के लिए लैंड चाहिए, ये करने के लिए लैंड चाहिए, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। लेकिन जब आप कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, खास करके यूपीएससी की, तो आपको ये सारे एंगल्स को भी देखने पड़ते हैं, राइट? देन द अदर थिंग रिगार्डिंग लैंड इज दैट क्लियरिंग प्रोसेसेस। व्हाट आर क्लियरिंग प्रोसेसेस इन इंडिया? यू माइट बी नोइंग दैट इट टेक्स नियरली 1 ईयर 2 ईयर फॉर क्लियरिंग और अलाउिंग ए बिजनेस हाउस टू बाई द गवर्नमेंट। इट टेक्स 1 ईयर 2 ईयर, इतना टाइम लग जाता है जब तक गवर्नमेंट उनके पास क्लियरेंस मिलता है। तो सोचिए इतनी बड़ी जो अमाउंट है उन्होंने इन्वेस्ट की है, वो उसके ऊपर शायद लोन भी ली होगी, तो लोन के ऊपर भी उनको इंटरेस्ट पे करना होता है, तो उसके एक्सपेंसेस बढ़ते चले जाते हैं, और फाइनली जो प्रोडक्ट आता है उसमें ही वो लगाएंगे वो कॉस्ट, तो प्रोडक्ट की कॉस्ट ज़्यादा आएगी। अगर प्रोडक्ट की कॉस्ट ज़्यादा आई तो इंडिया में बने प्रोडक्ट्स दूसरे कंट्री के प्रोडक्ट के हिसाब से एक्सपेंसिव हो जाएंगे, एंड नो वन इज़ गोइंग टू बाई एक्सपेंसिव प्रोडक्ट फ्रॉम यू इफ़ ए सब्सटीट्यूट प्रोडक्ट इज़ अवेलेबल एट चीपर रेट्स, इफ़ द क्वालिटी इज सेम, राइट? उसको ही सब्सटीट्यूट प्रोडक्ट कहते हैं। इफ़ सब्सटीट्यूट प्रोडक्ट इज़ अवेलेबल देन वाई शुड आई पे 15 रुपीज़ फॉर अ थिंग विच आई कैन गेट इट फॉर 12 रुपीज़ फ्रॉम अनदर कंट्री। दूसरी बात है सिस्टम की, कि बहुत सारे पावर्स ब्यूरोक्रेट्स के हाथ में हैं, ट्रांसपेरेंसी नहीं है कि कैसे क्लियरेंस मिलती है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, इंटरेस्ट रेट्स भी हाई होते हैं। तो ये सारे चीज़ों को आपको देखना है जब आप इकोनॉमिक्स पढ़ते हैं, प्रोडक्शन को जानने की कोशिश करते हैं, तो यू हैव टू कंसिडर ऑल दिस थिंग्स। और ये आपको मिलेगी कहाँ से? दिस थिंग्स यू गेट इट फ्रॉम योर न्यूज़पेपर्स, फ्रॉम एडिटोरियल्स, फ्रॉम ओपिनियंस, फ्रॉम कमेंट्स, राइट? तो आपको इस चीज़ का जो रिलेशन है लैंड का, उसको इसके साथ देखना है। फिर लैंड एक्विजिशन बिल आया था, तो उसमें भी कौन कौन सी चीज़ें हैं, ये सारी चीज़ों को आपको समझना है। और जब कभी भी आप किसी भी लैंड रिलेटेड अब आर्टिकल पढ़ें, तो आप ध्यान में रखिए कौन कौन से इश्यूज़ हैं, कौन कौन सी अच्छी चीज़ें हैं, लैंड का मैक्सिमम उपयोग हम कैसे कर सकते हैं, बिजनेस कॉरिडोर, दिस ऑल दिस थिंग्स आपको अलग अलग एंगल से चेक करनी है फ्रेंड्स। ऐसे ही प्रिपरेशन आपकी अच्छी तरीके से होगी, आप चीज़ों को एक चीज़ को अलग अलग एंगल से जोड़कर समझने की क्षमता को डेवलप करने लगेंगे ऐसे। मूविंग ऑन, दूसरी जो चीज़ है वाटर, अगेन हम नेचुरल रिसोर्सेज पे ही हैं, राइट? तो वाटर की क्या स्थिति है? क्या हमारी नदियाँ क्लीन हैं? क्या जो पानी अवेलेबल है वो यूजेबल है, पोटेबल है, क्लीन है, एक्सेसिबिलिटी है? फिर रिसाइकलिंग पॉलिसी क्या है? आजकल जो एनवायरमेंटल इश्यू चल रहे हैं, तो रिसाइकलिंग पॉलिसी इज़ अ बिग थिंग इन इंडिया, और रिसाइकलिंग होना भी चाहिए, लेकिन पॉलिसी क्या है? क्या इम्प्लीमेंटेशन हो रहा है, या सिर्फ थोड़ा बहुत करप्शन कर लो तो आपको अपनी जो गंदा पानी है यू कैन थ्रो इट इन रिवर्स? तो ये चीज़ें भी आपको देखनी है। देखिए फ्रेंड्स, हम विस्तार से बात कर रहे हैं, वी आर लर्निंग, सो द बेस्ट थिंग इज वी शुड फोकस ऑन अंडरस्टैंडिंग रैदर देन स्पीड। दैट्स द रीजन आई एम गोइंग इन डिटेल्स ऑफ ईच एंड एवरीथिंग। सो आई हैव टू मेक अ कपल ऑफ पार्ट्स ऑफ दिस लेक्चर, सो आई विल एंड पार्ट 1 हियर एंड आई विल कैरी ऑन डिस्कशन इन पार्ट 2।
Stay with me.